केदारनाथ धाम आने वाले सभी यात्रियों से हमारा अनुरोध है कि आज से जो है केदारनाथ में फिर से मौसम खराब हो गया है और आने वाले 26 तारीख तक जो है मौसम खराब होने की शक्यता है। इसलिए सभी यात्री जो यात्रा करेंगे वो यात्रा में आने से पहले जो है मौसम को देख के चले, हो सके तो सुरक्षित जगह पे रहे और अपने साथ जो है यात्रा रुक रुक के करें और अपने साथ गर्म कपड़े, छाता आदि लेकर ही चले। यात्रियों की सुरक्षा जो है हमारा सबसे अहम है, इसलिए सभी यात्री जो है मौसम का पूर्वानुमान लेकर ही चलें। धन्यवाद।